Hi guys, cat is difficult. Just to prove my point, let's take a simple number 0. DLR, logic सबका favorite है यार. Logic section is everybody's favorite topic. Heart के साथ. And we love logic. And lowest amount of time is spent on the logic section. अगस्त तक. अगस्त के बाद फटने में बोल रहा हूँ भैया, बप्पा के जाने की वेट है बस. बप्पा के जाते हैं ना, अगस्त आते आते सबका बैंड बज, दही हांडी जब फूटती है और बप्पा के जाने के बाद पूरी इक्वेशन चेंजेस. ओके, टू प्रूव माय पॉइंट लेट्स टेक अ सिंपल नंबर 0. Verbals DL logic section contain 20 question. Out of 20, 0. Last year CAT paper 40,000 student have scored 0 marks. 40,000 is huge यार. ठीक है, 1 क्वेश्चन करेक्ट मतलब 20 में से एक क्वेश्चन करेक्ट. 66,000 student could not get even 1 question correct in DI logic. 1 question, 1 set. I am assuming 4 question, 4 question का एक set. Guess what? 1,40,000 people. 1,40,000 huge. Out of 2 lakh could not get even 1 set correct. This is just to tell you cat is tough. बेटा जाग जा, ख्वाब देखने बंद कर दो. ठीक है, क्योंकि अपन ड्रीम में ही IIM जाके पब्लिक IIM में जाके क्या क्या नहीं कर चुका है ड्रीम्स में. रियलिटी में क्या होने वाला है? ओके, योर टारगेट इज 90 परसेंटाइल इन ऑल द 3 सेक्शंस. वर्बल में 30 मार्क्स, DI लॉजिक में 20 मार्क्स एंड क्वांट में 18 मार्क्स. दिस इज द मिनिमम टारगेट यू हैव टू डू. ओके, but just to pull up your socks, just to give you a tight pat on the back, मोटिवेशन वाली नहीं, वो प्यार वाली पैट द बैक नहीं, कि वाह शाबाश वाली पैट नहीं, कि लात वाली पैट की बहुत बेटा यार. हम लोग ऐसे ही यार. आई डोंट नो अबाउट यू, बट मैं जब तक मम्मी की डांट ना पड़े तब तक काम नहीं होता. आज भी मेरा ना एक्चुअली माई लाइसेंस गॉट एक्सपायर्ड. कोविड में मेरा लाइसेंस एक्सपायर. मम्मी ने गाली दे दे के, जब तक मम्मी ने 4 बार गाली नहीं दी, मैं नहीं गया भैया लाइसेंस निकालने 1.5 साल के बाद. ओके, सो टू प्रूव माई पॉइंट आई हैव टेकन अप द कैट नंबर. सो दिस इज द कैट student database which students shared with me, their own scorecard and all. I every year after the CAT exam I ask that. So almost this is based on the basis of total देख रहा हूँ यहाँ पे 1300 numbers which I've got. वो आपके सामने यहाँ पे. Okay, this database is going to help us understand this thing. So let's look at here. A negative marks of 8 marks is 1.1 percentile. ऐसे करते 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 if I look at 0 minus 5.4 is 3.66 percentile. ये सारा डेटाबेस मेरे पास, मैंने सारा लिया था from various students, compiled from various students. This is our main which I want to pick up. 19.71 percentile is 0.16 marks. 19.71 मतलब मोटा मोटा 20 percentile out of 2 lakh people who applied for the CAT exam. So that is 40,000 students have scored less than 0.16, which is mota mota 0 number. 0 in logic section. I don't need to study logic section. Okay, I'm best in logic section. This is the comment we used to get. Fine. तो जिस बच्चे ने वो देखा है ना कैट दिया है, उसको पता है कि भाई लॉजिक सेक्शन कितना घटिया है. ऑलराइट, लेट्स मूव द वैल्यू चेन. Okay, 35 percentile is 3 marks. 1 question correct in the CAT exam is 3 marks. 35, तो मैंने इसको राउंड ऑफ करके 34 कर दिया. Approximately 34 will be around 3 marks. 34 का डबल 68,000 student have scored less than 1 question correct. भाई पेपर टफ है, पढ़ना शुरू कर दो. ठीक है, नहीं तो आगे जाके बहुत प्रॉब्लम आएगा. Okay, if you do 4 question correct, 4 into 3, 12 number. So 12 number if I look at 13 marks is 74 percentile. तो मैंने राउंड ऑफ करके 70% कर दिया. 70 percentile is मोटा मोटा 12 मार्क्स. 70% मतलब 1,40,000. ये सारा डेटाबेस IIMking.com/CAT 2022 में सारा डेटाबेस दिया हुआ है. मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया. यू कैन चेक आउट द डेटाबेस. ठीक है, 12.24 is 71 percentile. एक सेट करेक्ट कर दो यार. 40 मिनट के अंदर पब्लिक एक सेट नहीं कर पा रहा है, तो कैट
इज टफ. ओवर अटेम्प्ट की जगह फोकस ऑन डूइंग इट राइट, फोकस ऑन योर एक्यूरेसी एज वेल, so that I can get, see that doesn't mean कि उसने एक ही सेट सॉल्व किया. he might have tried 3 sets. फाइन, एक बच्चे ने he might have tried to solve 14 क्वेश्चन, उनमें से 10 क्वेश्चन रॉन्ग हो गए, तो नेट करते करते उसका स्कोर कम हो गया. दिस इज द मेन फंडामेंटल प्रॉब्लम पीपल आर हैविंग. तो भाई लोग पढ़ना चालू कर दो. ऑल द बेस्ट.